दोस्तों, ये फ़ोन मेरे पास उन्नाव से आया था। बहुत ही उम्मीदों के साथ कस्टमर ने अपना फ़ोन भेजा था, क्योंकि दोस्तों जहाँ पे उन्होंने बनवाया था उन्होंने इस फ़ोन की ऐसी तैसी कर दी। आप देख सकते हो कि मुझे इसकी आईसी रिवॉल्व करनी पड़ रही है, दोबारा आईसी लगानी पड़ रही है। तो मेरी रिक्वेस्ट है यार उन सभी मिस्त्री भाइयों से जो फ़ोन रिपेयर करते हैं, भाई महंगे महंगे फ़ोन होते हैं, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हाथ मत लगाओ। अगर प्रॉब्लम समझ में आती है, आप प्रॉब्लम ट्रैक कर पाते हो, तभी हाथ लगाओ, क्योंकि फिर उसके बाद हमारे लिए बनाना वो मुश्किल हो जाता है। खैर, इनकी उम्मीदों पे हम कायम रहें और हमने इनका कम से कम रेट पे फ़ोन बना के दे दिया, जैसा कि आप देख सकते हो। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसा फ़ोन है तो दोस्तों आप तुरंत हमें भेज सकते हैं दिए गए नंबर पे। हम आपके फ़ोन